Yeah, Joe. i uh -huh.

आपको थोड़ा सा इतिहास बता दो माता जी ने यहाँ तपस्या करने लिए के लिए आए तीन हज़ार साल पहले उसके लिए पानी के लिए स्नान के लिए पूजा के लिए आपने हाथी कम से ये बनाया है वाह और ब्रह्मा तो तो जी को बुला के इसमें जैसे काउंडर में ब्रह्मा जी के पास गंगा जी जब यहाँ दत्तु में नहीं था बाद में आया तो काउंडर में उसमें से गंगा जी यहाँ पकड़ दिया है बाद में भगवती फिर गंगा जी को दक्ष मिला तो उससे पहले का ही खून है और माता जी का इतना लंबा अवतरण के पहले से वो खून है माता जी ने इतना कठोर तपस्या की तो माता जी ने फिर वरदान दिया कि अभी मतलब किसी को इतना तपस्या करने की जरूरत नहीं।, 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 नहीं है आखिर यहाँ पाँच स्नान करो संडे का दिन शादी के लिए संतान के लिए अभी तो उसकी कौन करके बच्चे भी जिसका दिमाग पैसा वो भी स्नान करते हो माता जी की जो भी इच्छा मनोकामना है पूरा करते लोगों के भगत यहाँ से आते पुराण में है पुराण में है जैसे एक हज़ार साल गिरपति दिखाए एक हज़ार साल पानी पार्वती खिलाए एक हज़ार साल नहीं ऐसे करके तीन हज़ार साल तक यहाँ तपस्या भक्त जी हम कह रहे हैं तरह हज़ार वर्षी पार्थ शिव जी ने पूर्ण मेटे अथवा तो पर मटे त्यारे दक्षिण की जो बात है वहाँ दक्षिण में है હિમાલય કી પુત્રી બનકે જન્માસ આરદી ઇત્યાદિનું વિનંતુ શિવપુરાણ કન્દુરાણ અંતર્ગત આ બધી બાબતો હોય અને પુરાણો પણ કહે છે કે ભગવતી શિવને માટે પુનઃ શિવને પ્રાપ્ત કરવા માટે જે ઘોર તપસ્યા કરી તી ત્રિન હજાર વર્ષ ત્રણ હજાર વર્ષવતીને પ્રાપ્ત થયા શિવજી અને મહાભારતીને જળની જરૂર પડી ત્યારે ગંગાજીનો અવતર શિવની ભગીરથ રાજા પણ નહીં હોય એ પહેલાં બ્રહ્માજીના કમળમાંથી ગંગા કંગનથી કુવો બનાવી અને માયા અહીંયા ગંગા પીડિત આવો